क्या आप जानते हैं छींक आने पर हमारी आंखें बंद क्यों हो जाती है? अक्सर जब हमें छींक आती है तो अचानक से हमारी आंखें भी बंद हो जाती है। बहुत कम लोग ही जानते हैं ऐसा क्यों होता है। चलिए जानते हैं इस वीडियो में। छींक आना शरीर की एक सामान्य प्रक्रिया है। जब हमें छींक आती है तो शरीर के बहुत से अंग एक्टिव हो जाते हैं। छींकने में ट्राइजेमिनल नाम की तंत्रिका की खास भूमिका होती है। यह तंत्रिका आंखें, मुंह और नाक को नियंत्रित करते हैं। इसी वजह से छींकने के दौरान इन तीनों अंगों पर दबाव पड़ता है, जिसके कारण आंखें बंद हो जाती है। सामान्य स्थिति में दिन में 1-2 बार छींक आती है। छींक आने से अनावश्यक नाक से बाहर निकल जाते हैं। बहुत से लोग पब्लिक प्लेस में छींक को रोकने की कोशिश करते हैं। ऐसा करना आपकी सेहत के लिए बहुत घातक हो सकता है। आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में।